हेलो एवरीवन गुड मॉर्निंग मुई आसीगली आ गोटे नुआ वीडियो नहीं कि आज आपण मान को देखाबी मुई मोर फ्रिज के केंता सफा करसी। आपण माने भी कमेंट करी कि बताबे आपण माने आपण मानकर फ्रिज के केंता सफा करसन। मुई फ्रिज के मासे कि 2 मास रे थोरे सफा करसी। डिपेंड करसी फ्रिज टा केते मैला हेइछे नाइ हेले मझी मझी रे भी सफा करी देसी। फ्रिज ने जदि परिबा सब सरी गले फ्रिज टाके सफा करबार लागिन बेसी सहज हेसी। देखि पारुथिबे मोर फ्रिज टा भी बहुत मैला हो जाइछे। मुई भी 2 मास नु फ्रिज टा भी सफा निहे करे। फ्रिज के भी मझी मझी ने सफा नहीं करले फ्रिज ने भी बहुत सामान गदा हो जिसी और से सामान माने भी यूज नहीं करले सेनु न सड़ही जिसी। इने मुई सबू सामान मान के फ्रिज रो बाहर करी पकोछे गुटे गुटे किना। इने ई धनिया पतरटा बहुत दिन रखी थी यूज नहीं करली ई सबू भी एंता ही सड़ी गला फ्रिज ने रखी रखी किना ही। जिते बेले भी फ्रिज सफा करबे सेते बेले फ्रिज रो स्विच के ऑफ करी करी तार कॉर्ड के खुली देबे काजे कि आमर सेफ्टी के भी देखबार अच्छे। देखुन फ्रिज नु एते सामान बाहरला इने केते दरकारी जिनिस भी अच्छे और केतेटा फिकबार जिनिस भी अच्छे। देखुन ई फ्रिज रो ई सेल्फ मान के केयरफुली बाहर करमा। जदि जेनटा नी बाहर उछे सेटा के एंता ही छाड़ी देमा नाले बेसी जदि ताके जोर करमा हेले ई वाला मटेरियल टा भांगी जिसी। इने मुई गुटे गुटे करी सबू ट्रे मान के सेल्फ मान के बाहर करी देमी। ई सेल्स मान के मुई पाइन थी 5-10 मिनिट लगिन बतरे किना छाड़ी देबी हेले भल से माने सफा करले तार मैला सबू छाड़ी जिबा। फ्रिज रो ट्रे मान के सफा करबा लागि इने मुई नै जाउछे स्पंज। आपण माने एंता टर्किश टॉवेल भी नहीं पारबे भी। फ्रिज रो सेल्फ मान के इने मांजबा लागि मुई ने भीम लिक्विड नै जाउछे। साबुन थी नी धोए काजे कि जल्दी सफा नहीं करले साबुन टा धला हे जिसी। ई फ्रिज रो ट्रे सेल्स मान के धोई किना घंटे 2 घंटा लगे सुखबा लगी छाड़ी देमी।
जल्दी सुखाबा लगी चाहून हेले ई सबू के खरारे भी सुखई पारबे। फ्रिज रो भीतर सबू जिनिस के सफा करवा लगी इने मुई भीम लिक्विड और पानी के मिसई किना गोटे लिक्विड बनाऊे। देखुन इने मोर बाहर डोर भी केते मैला हो जाइए। इटा के मुई मझी मझी रे कॉलिन रे भी सफा करसी आ जते बेले बेसी मैला थिसी सेते बेले इटा के मुई एंता भीम लिक्विड रे देकिना भी सफा कर देसी। देखि पारुथबे फ्रिज टा केते अवस्था पड़ी छे। ई सबू के स्प्रे देइकिरे केते टाइम जाए इटा के बतरई दमा। सबुआड़े बतरी गला पर ई सबू के स्पंज रे धीरे धीरे सबुआड़े घसी दमा। बेसी टाइम एंता मैला रही थिबा हेले दाग माने छाड़ी भी नहीं जानसी सेथि लाइन मझी मझी ने सफा करबारटा भल है। इने मुई कूलिंग मशीन के छाड़ी किरी बाकी सबूटा के भल से स्प्रे करी किना इटा के घसी देली। सबुआड़े घसी देला परे एंता उदा कपड़ा नहीं जिबे भल से चिपी किना और सबुआड़े पुछी देबे। ई उदा कपड़ा के 2-3 थर धोई किना 2-3 थर सबुआड़े रिपीट करी किना पुछी पुछा देबे। थरका थी तो नहीं जाए से 2-3 थर धोई किना पुछी देबे हेले भल से क्लीन हो जिबा सफा हो जिबा। आमे तो फ्रिज रो सबू भीतर बाहर टाके तो सफा करसु किंतु से रबर जगह टाके सफा नहीं करूँ जेनथिर लागिन कि कला है जैसी देखी थिबे। आजकल रो फ्रिज टा सबुथी सुविधा करी देइछे माने रबर भी खुली किना ताके अलगा भी सफा करी पारबे तो ताके भी ध्यान देई किना आपण माने भी सफा करबे। इरा सबु दी सफा करी सारला परे मुई पोच साइड टा आउ साइड आड़े सफा कर दूचे। देखुन एखन मोर फ्रिज टा केते पूरा सफा हो गला पूरा नुआ बागेर दिसुचे। आपण मान को जदी मोर फ्रिज सफा करबार टिप्स टा भल लागला हेले मोर वीडियो के लाइक शेयर सब्सक्राइब करी देबे। फ्रिज सफा करबार भितरे ई ट्रे आउ सेल्स माने भी सुखी गलान ई सबू के एखेन आमे फ्रिज ने लगे दमा गुटे गुटे किना।
जेन जेनटा दरकारी जिनिस एखेन फ्रिज ने सब रखी देबी।